तो फ्रेंड देख सकते हैं आज का जो मौसम है कितना सुहाना मौसम हुआ था। रैंडमली अभी हम लोग सो के उठे हैं तो देखा कि मौसम काफ़ी बेहतरीन था, काफ़ी सुहाना मौसम आज का हुआ था। तो मैंने सोचा कि इस पर एक ब्लॉग बनाया जाए। आप देख सकते हैं हमारे घर के पीछे का ये पूरा व्यू आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे कितना अच्छा वातावरण, कितना अच्छा एनवायरनमेंट हुआ है। और कुछ काम बचा था हमारे घर में तो उसी को हम लोग कर रहे थे। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ सरसों जो होता है गांव में, उस सरसों की जो भी उसकी छटाई होती है, उसको करने के बाद जो भी उसके वेस्ट मटेरियल बचे हुए थे, उस वेस्ट मटेरियल को हम लोग यहाँ पे जला रहे हैं। ओके, यहाँ पे अभी हम लोगों ने, क्योंकि बारिश से पहले हमने सोचा कि इसको पहले जला के ख़त्म किया जाए, क्योंकि फिर बारिश हो जाएगी तो दिक्कत परेशानी हो जाएगी और जल नहीं पाएगा, ये चीज़ें भीग जाएंगी। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी चीज़ें यहाँ से आपको नज़र आ रही होंगी। ये देख सकते हैं ये ज़ायरा है, ये भी कुछ काम में यहीं पे जो हम लोग इसकी छटाई कर रहे थे वो कर रहे थे। ये इब्राहिम है, ये भी भगीना ही है, देख सकते हैं। और ये आयरा है, ये तीनों भाई बहन आपको देखने को मिल रहा है। और यहीं पे जो सरसों था यहाँ से उसकी छटाई हो रही थी, हम लोग कर रहे थे, सारे लोग भिड़े हुए थे इस चीज़ पे। और देख सकते हैं कितना अच्छा वातावरण, कितना अच्छा एनवायरनमेंट आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आपको एक पेड़ दिख रहा होगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं इसको अच्छी तरीके से। और काफ़ी बेहतरीन माहौल और बहुत अच्छा मौसम हुआ है। देख सकते हैं आप, काफ़ी परेशान थे ये लोग कि हम लोग को भी थोड़ा सा आप दिखाइए। तो फ्रंट कैमरा से मैं इन लोगों को दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये कितना लड़ाई झगड़े में ये व्यस्त है, आपको देखने को ये मिल रहा होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आयरा भी है, आयरा भी यहाँ पे आ गई। तो ज़ायरा कुछ बोलोगी तुम? हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय चैनल। आपको सब पोएम याद हो गया है? तो सब कल मेरा एग्जाम है। जब भी दिल पर चिप लोड ये लब विद कलिंग हियर वेरी आई जस्ट लू लवली टू टीचर एक्सपेक्ट इज दैट यू यस यस यस। ये हमारे मासूम भाई हैं, ये इनका दुकान है, आप देख सकते हैं। और काफ़ी बेहतरीन तरीके से आज का जो वातावरण है आपको देखने को मिल रहा होगा। काफ़ी आनंद लीजिए। बिल्कुल बिल्कुल, आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्रंट व्यू ही आपको हम दिखा दें। पकड़ी का पेड़ कितना हरा भरा आज नज़र आ रहा है और काफ़ी बेहतरीन है, बहुत सुंदर। और यही एक पेड़ है जो पूरे लोगों को इकट्ठा करने का काम करता है। बाप दादा का जमाना से ही है। बिल्कुल बिल्कुल, आप देख सकते हैं कितना अच्छा माहौल है। बाप दादा का जमाना